सच्चे वीडियो बना रही हो? हाँ टोनी ओए टोनी आने बेबी माँ को देखिए माँ खांस तो ले और आपकी वीडियो खराब कर रही मैं। हाँ एना हाँ जी हाँ आपको खांस रही हूँ मैं। हाँ हाँ खांसी आ रही थी ना मुझे, क्या करूँ? आप डिस्टर्ब होती हो। टोनी एक स्माइल तो दे दो डिस्टर्ब होती हो। है ना एक स्माइल तो दे दो दिखदू से भी तुमने खांस खांस के उसको ना परेशान किया हुआ है देखी दो तो ना बेबी कॉन्वर्सेशन है पूरी। पूरी गुफ्तगू है। हाँ नाना के पास मुझे आ रहे हैं मुझे आ रहे थे लेके आती हूँ। जॉसर लाख पे लिया टाइम क्या बस अभी मैं आपके पास